तो स्वागत है आपके इस चैनल में फिर से। मेरा नाम है चिराग और आप देख रहे हैं सीजे टॉक। जैसा कि आपने अभी है ना पैरट्स की क्लिप्स देखी जो कि सुबह शूट की गई थी, काफ़ी ही इंटरेस्टिंग और खूबसूरत थी। तो आप जानना चाहते हैं मैंने वो क्लिप कैसे शूट की है? तो जी हाँ, ये रहा मेरे पास वो वेपन। जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पास सैमसंग गैलेक्सी S9 प्लस आ गया है। ये मेरा नया वेपन है। अभी आपने जितने भी शॉट्स देखे होंगे लगता है कि आपको काफ़ी अच्छे लगे होंगे। ये सारे शॉट्स इसी से है ना क्लिक किए गए हैं और मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके पूरी तरह पकाने नहीं वाला हूँ, क्योंकि इसकी अनबॉक्सिंग आपने पहले से ही देख चुके होंगे। और इसीलिए इससे रिलेटेड जितने भी मैंने शॉट्स लिए हैं, स्लोमो जितने भी लिए हैं, वो आप देखिए और एंजॉय कीजिए।